जी तो स्टूडेंट्स ये रहा आपका द आर ई ट्रांजिस्टर मॉडल फॉर कॉमन एमिटर कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है जी। तो आर ई मॉडल के साथ साथ हमने दो और चीज़ें पढ़ी हैं, हाइब्रिड मॉडल और साथ में हाइब्रिड पाई मॉडल। तो मैं इसी को हाइब्रिड पाई मॉडल में कन्वर्ट करके आपको बताऊंगा ये मॉडल कैसे हाइब्रिड पाई मॉडल की तरह वर्क करेगा। बिकॉज हम सारे सर्किट्स को हाइब्रिड पाई मॉडल के थ्रू ही सॉल्व करेंगे। बिकॉज आर ई मॉडल में कुछ ऐसे पैरामीटर्स होते हैं जो हमें तंग करते हैं। लेकिन अगर हम सिंगल मॉडल पे अगर ट्रांजिस्ट करेंगे तो हमारा काम जो है वो ईज़ी रहेगा, यानी कि एक चीज़ को रिलाय करना। ठीक है। तो देखें बच्चों, लाइक ये आपके पास कोई भी सर्किट हो सकता है। इसके मतलब देखें, ये बेस का टर्मिनल है, ये एमीटर का टर्मिनल है, ये कलेक्टर का टर्मिनल है। बाकी तो आप सभी जानते हैं होता क्या है, इस बेस के पीछे भी कोई रजिस्टर लगा हो सकता है, कलेक्टर के ऊपर भी कई रजिस्टर होते हैं, आर सी होता है, और एमीटर के आगे भी अपना आर ई रजिस्टर होता है, एमीटर रेजिस्टेंस। वो सारे आपने अभी इग्नोर किए हुए हैं। आपने जस्ट एक सिंपल ट्रांजिस्टर लिया जिसके तीन टर्मिनल्स हैं, कलेक्टर है, बेस है, एमीटर है। तो ये कैसे वर्क करता है ये हम सीखेंगे, यानी कि ये कैसे कन्वर्ट होता है हाइब्रिड पाई मॉडल में। पहले तो हम इसको आर ई मॉडल में कन्वर्ट करेंगे, फिर मैं इसको हाइब्रिड पाई मॉडल में कन्वर्ट कर दूंगा। ठीक है जी। तो देखें, यहाँ से हम बेस की जानिब से हमेशा हम इनपुट देते हैं, ये आप सभी जानते हैं। बेस की जानिब से हमेशा इनपुट दी जाती है। तो ये इनपुट सिग्नल वी आई यानी कि एक एसी इनपुट सिग्नल दिया जा रहा है इस जानिब से। और बेस और एमीटर के सेंटर में आपको पता है वोल्टेज होते हैं। ये हमेशा ये वाला एरो तय करता है कि वो वी बी ई वोल्टेज होते हैं बच्चों, वी बी ई बेस एमीटर वोल्टेज, जिनकी वैल्यू हम ना यानी कि ये हमें याद रखनी पड़ती है 0.7 वोल्ट। क्योंकि टेम्परेचर जितना हमने सेट किया होता है इनकी वैल्यू वेरी करती है, लेकिन कह लें जितना टेम्परेचर हम सेट करते हैं ना उसमें आप यानी कि अपने कोर्स के अंदर यही वैल्यू ज़्यादातर स्टडी करने वाले हैं। या तो 0.6 होती है या 0.7 होती है, लेकिन आप 0.7 ही स्टडी करेंगे। अब वीबीई वोल्टेज तो आ गए, यानी कि बेस और एमीटर के सेंटर के वोल्टेज हैं ये। अब इनके साइन कैसे आते हैं, मतलब उसका तो प्लस माइनस इस तरीके से था, इसका कैसे आएगा, इसका ये हमेशा ये वाला एरो तय करेगा। ये एरो अगर बच्चों बाहर की साइड पे होता है ना, अगर ये एरो बाहर की जानिब पे है, यानी ये बाहर की तरफ इसका हेड है, तो ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है। एनपीएन ट्रांजिस्टर यानी ये एरो जिस तरफ इसका हेड है उस तरफ नेगेटिव साइन होगा, और जिस तरफ इसका यानी कि टेल है जहां से ये स्टार्ट कर रहा है वहां पे पॉजिटिव साइन होगा। अब मैं चाहता तो ऐसे भी लिख सकता था, यानी यहाँ पे पॉजिटिव यहाँ पे नेगेटिव साइन, लेकिन आप जरा गौर करो एमीटर का ये वाला टर्मिनल एमीटर का ही है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट है। तो चाहे इस तरह से लिख लो या चाहे थोड़ा ऐसे मतलब कि टेढ़ा करके लिख लो, एक ही बात है। उसके बाद यहाँ पे भी कुछ वोल्टेज पाए जाते हैं। ये देखें, प्लस का टर्मिनल ऊपर, यहाँ पे नीचे नेगेटिव का टर्मिनल, यहाँ पे वीसीई वोल्टेज आएंगे, कलेक्टर एमीटर वोल्टेज। ठीक है, वीसीई। और बीटा की भी कुछ वैल्यूज़ होती हैं, लेकिन ये अभी कुछ चीज़ें हैं ना, ये अभी आपको यानी कि ज़्यादा इनके ऊपर जोश देने की ज़रूरत नहीं है। मेन चीज़ें अभी इसको कन्वर्ट करना है आर ई मॉडल के अंदर। अभी मैं इसको कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। अब चेक कीजिएगा इसकी कन्वर्जन होती कैसे है, मतलब ये कैसे कन्वर्ट होता है आर ई मॉडल के अंदर। देखें बच्चों, सबसे पहले नंबर पे यहीं पे चले मैं ड्रा करता हूँ। ये हमारा कलेक्टर का साइड हो गया। ठीक है, ये देखें, ये कलेक्टर का साइड है सी। ठीक है, और ये जो एमीटर का साइड है ना, इसको मैं यहाँ से ऐसे ड्रा करना स्टार्ट करता हूँ। ये हो गया ये अपना एमीटर का साइड। ठीक है, अब आप सभी जानते हैं कि कलेक्टर की साइड से हमारी एक करंट आ रही होगी, कलेक्टर करंट आईसी। ठीक है, अब हम चाहे तो आईसी को एक और नाम से मतलब कि पुकार सकते हैं, यानी कि आईसी का एक फार्मूला भी बनता है। मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से। एक बीटा का बच्चों फार्मूला होता है हमारे पास, ये आपने याद रखना है कुछ फार्मूलाज जो मैं बता रहा हूँ। बीटा इज इक्वल टू आई सी ओवर आई बी, ये फार्मूला होता है, यानी कि कलेक्टर करंट ओवर बेस करंट। आई बी कैपिटल बी से भी प्रेजेंट कर लो, एक ही बात है। अब देखो, यहाँ से आपका आई सी का एक फार्मूला बनता है। आई सी इसी जानिब अगर रह जाए तो आई बी उधर जाके बीटा से मल्टीप्लाई हो जाएगा, बीटा टाइम्स आई बी, ये चीज़ आ जाएगा। ठीक है, अब बीटा टाइम्स आई बी आ गया, तो यहाँ पे आपके बुक वाले ने क्यों यानी कि ऐसे एक क्या नाम है वो लगा के, क्या नाम है, डिपेंडेंट सोर्स, डिपेंडेंट वोल्ट करंट सोर्स लगा के उसने क्या किया हुआ है, आई सी की देखें डायरेक्शन वही दिखाए हुए, यानी कलेक्टर की तरफ से आई सी करंट आ रहा है। यहाँ पे उसने मेंशन कर दिया हुआ है बीटा टाइम्स आई बी। अब यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ये कैसे आ गया, तो यही चीज़ मैं आपको डिफाइन करके बता रहा हूँ कि वो डिफाइन यहाँ पे कलेक्टर करंट को ही कर रहा है, लेकिन ये बता रहा है कि जो कलेक्टर करंट है उसकी अमाउंट डिपेंड करेगी बीटा पे, बीटा की रेंज कितनी होगी। मतलब बीटा जो है ना वो ट्रांजिस्टर के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। तो एक ट्रांजिस्टर के बीटा की बच्चों रेंज 50 से 250 तक होती है, या 200 100 200 तक होती है, यानी कि उसकी कुछ भी वैल्यू हो सकती है, इसके बीच बीच में वो हमें बता दी जाती है। तो उस लिहाज से यानी कि करंट यहाँ से गुजरेगा इस ट्रांजिस्टर में से एम्पलीफाई होके, क्योंकि एम्पलीफायर का काम ही एम्पलीफाई करना है। उसके बाद बच्चों
ये जो हमारा एमीटर वाला साइड होता है ना, एमीटर जैसा कि मैंने आपको बताया है, यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे हमारे पास एक डायोड टाइप की तरह ये हमारा एमीटर साइड वर्क करना स्टार्ट कर देता है डायोड की तरह, ठीक है, डायोड की तरह। उसकी रीज़न अभी आपको समझ आएगी। ये देखें, इस तरफ थी हमारी बेस, वो वाली वो बेस, ये हमने आपके सामने सर्किट को बयान कर दिया, प्लस माइनस VBE वोल्टेज थे। ये हमारा यानी इस वक्त बच्चों ये टर्मिनल हमारा एमीटर का टर्मिनल है, ये हमारा बेस का टर्मिनल है। देखें, बेस एमीटर का ये टर्मिनल है, यानी ये पूरा एमीटर का होल टर्मिनल है। तो यहाँ पे वही बात होगी मेरे पुरानी जो मैंने आपके सामने बयान किया है कि ये बेस और एमीटर के दरमियान में VBE वोल्टेज पाए जा रहे हैं, और VBE ही आपके बच्चों VI के इक्वल थे। अब मतलब यार आपको समझ आ जाएगी आराम आराम से। और ये देखें, कॉमन मतलब कलेक्टर और एमीटर के सेंटर में कौन से वोल्टेज होंगे, VCE, कॉमन एमिटर वोल्टेज। और यहाँ पे आके देखो बच्चों होता क्या है, देखें बेस की जानिब से भी एक करंट आ रही होगी जिसे हम IB के नाम से जानते हैं, ठीक है, बेस करंट। और जब ये दोनों मिलती है ना, कलेक्टर और बेस करंट, तो यहाँ पे तीसरी करंट जाती है एमिटर की जानिब, जिसको हम एमिटर करंट के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब मैं इनके फार्मूलाज की ना ज़रा आपको ना तशबीह करके दिखाता हूँ, मतलब इनको प्रूफ करके दिखाता हूँ, और इसकी शेप को ज़रा सीधे तरीके से ड्रा करके आपको बताऊँगा, ताकि आपके जहन में काम जो है हमारा अच्छे तरीके से बैठ जाए कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं जब वो आपके जहन में बैठ जाएंगी तो आपको काफ़ी अच्छे तरीके से अंदाज़ा हो जाएगा कि सर हम एक बताना क्या चाहते थे, इनका मकसद क्या था इसके पीछे। अदरवाइज़ कुछ बच्चों के जहन में क्वेश्चन रह जाता है और फिर वो नेक्स्ट कहते हैं कि सर हमें कोई समझ नहीं आई आपके क्वेश्चंस हल करवाने के तरीके में। अब देखें, इसको मैं ना नेक्स्ट शेप देने जा रहा हूँ इस सर्किट को, ठीक है। इस डायोड को हम कन्वर्ट कर देंगे एक रजिस्टर के साथ, RE रजिस्टर उसका नाम होगा, ठीक है। ये होती है AC इनपुट रजिस्टेंस, RE, इसका मैं नाम पहले लिख दूं, RE को कहा जाता है AC इनपुट रजिस्टेंस, और इसका एक स्पेसिफिक बच्चों फार्मूला होता है, इसी वजह से इसका नाम ही RE ट्रांजिस्टर मॉडल रखा गया, AC इनपुट रेजिस्टेंस, ये इसका नाम है। और इसका फार्मूला होता है बच्चों, देखिए फार्मूला क्या होता है, रेजिस्टेंस है ना, तो वोल्टेज ओवर करंट इज कॉल्ड रेजिस्टेंस होता है ना, फार्मूला अकॉर्डिंग टू ओहम्स लॉ, R इज इक्वल टू V ओवर I। V इज इसके थर्मल वोल्टेज होते हैं, VT, जिन्हें टर्मिनल वोल्टेज भी कहा जाता है। बटे में हमेशा इसके ना बच्चों कलेक्टर करंट होती है, IC, ये इसका फार्मूला होता है। और VT की वैल्यू हमें पहले से ही पता रहती है, ये 26 मिली वोल्ट हमेशा होगी, ये चीज़ आपने याद रखनी है। ये फार्मूला है हमारे RE के लिए, ठीक है। तो देखें फिर ये सर्किट किस शेप में अपने आप को तब्दील कर लेता है, ये जो आपको नज़र आ रहा है ये इस शेप में आ जाता है फाइनली, इस शेप में, ये देखें। यानी कलेक्टर वाली साइड को तो कोई खास फ़र्क नहीं पड़ा, ना बेस वाली साइड को इतना खास फ़र्क पड़ेगा। यानी ये कलेक्टर की साइड है जहाँ से आनी है अपनी कौन सी करंट बच्चों, कलेक्टर करंट। और ये हमारी बेस वाली साइड है। और यहाँ पे जहाँ पे हमारा डायोड था, डायोड यहाँ पे इस वक्त एक रेजिस्टर के तौर पे वर्क करना स्टार्ट कर देता है, जिसका नाम RE होता है। और यहाँ पे आपको पता है IE जा रही होगी करंट, ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात को। ये इतना मुश्किल वो कंसेप्ट नहीं है जो आपके जहन में ना बच्चों बैठ सके। यहाँ पे आपको पता है प्लस माइनस VCE वोल्टेज है, और यहाँ पे आपको बेस की जानिब कौन से वोल्टेज मिल रहे हैं, यहाँ से आपको पता है IB करंट जा रही है, और यहाँ पे आपको VBE वोल्टेज मिल रहे हैं, प्लस माइनस VBE। और ये भी आप सभी जानते हैं यहाँ पे ग्राउंड का टर्मिनल है, क्योंकि ग्राउंड का टर्मिनल नहीं होगा तो करंट्स फ्लोज नहीं कर पाएंगी, ठीक है। तो ये जस्ट हमारी एक मजबूरी है फिर मतलब कि फ्लो करके दिखाना। अब देखो ज़रा गौर से समझिएगा इस बात को, ये जो RE है ना, RE, अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आ जाती हैं, लाइक आपको पता है इस साइड पे हमारे इनपुट वोल्टेज थे VI। अगर मैं अपनी मतलब इनपुट वोल्टेज या इनपुट इम्पीडेंस देखना चाहूँ ना, तो मैं इस साइड से देखूंगा, देखो इस साइड से मेरी इनपुट इम्पीडेंस होगी। और अगर आउटपुट इम्पीडेंस देखना चाहो तो उसका एक अलहदा ही सीन होता है, ठीक है, लेकिन वो अभी आई नहीं है, तो इस वजह से अभी हम उसको इग्नोर करेंगे, अभी उसकी जानिब नहीं बढ़ेंगे। अब देखो बच्चों, अगर मुझे VBE वोल्टेज अगर मैं देखूं, VBE का क्या फार्मूला आपको नज़र आ रहा है, देखें VBE जो वोल्टेज है वो इस वक्त इस रजिस्टर के बिल्कुल पैरेलल में लगे हुए हैं, यानी कि इनका अपर और लोअर टर्मिनल आपस में कॉमन है, क्योंकि जब किसी भी दो कंपोनेंट्स का अपर और लोअर टर्मिनल कॉमन होता है तो वो आपस में पैरेलल में होता है, और पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है। और वैसे भी आपने यार ऐसे सर्किट देखे हो, मतलब ये देखो मैं आपको बना के दिखाता हूँ। आपको याद होगा आपने LCA में ये ऐसे कुछ सर्किट देखे थे, जब ऐसे कोई एक बैटरी लगी होती थी,
और कुछ सर्किट ऐसे होता था और वो हमें कह देते थे यहाँ पे वी नाट वोल्टेज मालूम करो, 2 किलो ओम का ये रजिस्टर है, ये 3K का है, और लाइक ये V1 है जिसके 5 वोल्ट की बैटरी है। तो ऐसे हम फिर मालूम करते थे फार्मूला लगा के, ठीक है। क्योंकि वी नाट वोल्टेज इस 2 किलो ओम रजिस्टर के क्रॉस है, वो कैसे पता चलता था? क्योंकि इनका अपर और लोअर टर्मिनल कॉमन होता था, क्योंकि ये बिल्कुल इसके पैरेलल में लगे हुए हैं। असल में ये ऐसे भी कभी कभार होता था, यहाँ से शायद आपको ज़्यादा इलम हो जाए, क्योंकि इनका अपर और लोअर टर्मिनल देखें रजिस्टर का इसके साथ कॉमन हो रहा है। यही चक्कर यहाँ पे VBE के साथ है कि VBE का जो बच्चों अपर और लोअर टर्मिनल है ना, वो कॉमन हो रहा है हमारा RE के साथ, ठीक है। तो अब ज़रा गौर करें, अगर मैं इनपुट इम्पीडेंस फाइंड आउट करना चाहूँ, हम पहले ना चलें VBE की ही बात करते हैं, फिर इनपुट इम्पीडेंस की बात करेंगे। VBE की पहले बात करता हूँ। VBE इज इक्वल टू, मेरे पास क्या फार्मूला बन रहा है, इस रजिस्टर के क्रॉस जो वोल्टेज पैदा होते हैं वही VBE के इक्वल है। यही आ रहा है ना, क्योंकि ये नीचे एमीटर का टर्मिनल है, ये बेस का टर्मिनल है, इनके बीच में ये रजिस्टर लगा हुआ है, जिसमें से जब IE एमीटर करंट गुजरता है तब जाके इसमें ये वोल्टेज पैदा होते हैं, जिनका नाम VBE है। अकॉर्डिंग टू ओहम्स लॉ, जब किसी रजिस्टर में से कोई करंट गुजरता है तो उसमें वोल्टेज पैदा होता है, तो V इज इक्वल टू IR होता है। तो यही फार्मूला यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, V इज इक्वल टू IR। V हमारे VBE है, जबकि I हमारी IE है, एमीटर करंट है, और जबकि रेजिस्टेंस हमारी RE है। तो देखें, मैंने तकरीबन आधे से ज़्यादा कहानी आपके सामने बयान करके रखी है। अब बच्चों देखो, हम इस नोड को देखें, ये एक नोड था, ये एक नोड था। अभी हमें ना IE के लिए फार्मूला डेवलप करना पड़ेगा। कुछ जो डेवलपमेंट्स हैं वो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, फार्मूलाज मैं मेंशन करते जाता हूँ जो आपने अपने जहन में बिठाना है। ये फार्मूला आपको याद रहना चाहिए, कभी भी ये आपको फार्मूला भूलना नहीं चाहिए। दूसरे नंबर पे ये वाला फार्मूला, यानी RE इज इक्वल टू दिस वन। और तीसरे नंबर पे बच्चों, अब इस नोड को देखा जाए, ये एक नोड है, इसको मैं नोड 1 अगर कह देता हूँ, अप्लाई KCL एट नोड 1 अगर करूँ, तो KCL का क्या कहना था? KCL कहता था द सम ऑफ एंटरिंग करंट्स इज इक्वल टू सम ऑफ लिविंग करंट्स, यानी कि एक नोड के अंदर जब कोई करंट एंटर करती है तो उतना ही करंट आगे लीव करता है। द सम ऑफ एंटरिंग करंट्स, इस नोड के अंदर कौन कौन सी करंट बच्चों एंटर कर रही है? ये देखें, ऊपर से IC करंट आ रहा है, इसको भी थोड़ी देर के लिए इग्नोर करो। ऊपर से एक करंट IC आ रहा है, एक IB आ रहा है, दो करंट्स एंटर कर रही हैं, IC प्लस IB, द सम ऑफ एंटरिंग करंट्स, और एक लीव कर रही है। ये देखें, द सम ऑफ एंटरिंग करंट्स इज इक्वल टू सम ऑफ लिविंग करंट्स, एक ही लीव करिए, इसका मतलब वो इसके बराबर हो जाएगा IE के। तो ये आपके पास ये फार्मूला डेवलप हो रहा है। अब आप सभी जानते हैं, मैंने आगे आपको करके दिखाया कि IC किस तरीके से बीटा IB के इक्वल होता है इस फार्मूले की मदद से। तो यही काम आपने यहाँ पे यानी पुट कर देना है। आपने IC की जगह पुट कर देना है क्या बच्चों? देखो, IC की जगह ये नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, देखें, एक स्टेप मैं यहाँ पे करना चाहूँगा। ये देखें, IE इस जानिब था और दूसरी जानिब हमने क्या किया, IC की जगह वो पुट कर दिया बीटा टाइम्स IB। वो आपको फार्मूला लिख के दिखाना पड़ेगा साइड पे, यानी इस तरह से आप ना यहाँ पे वो फार्मूला लिखोगे, ऐसे ऐसे डॉट्स लगा के ना वो फार्मूला पहले लिख के दिखाओगे, यानी कि ऐसे हुआ सो लिहाजा हम ऐसे कर सकते हैं। ये ऐसा आपको करके दिखाना पड़ेगा। अगर कभी कभार आपके पेपर में आ जाता है ये डेवलपमेंट का, वैसे तो जो जिस बच्चे के लिए मैं ये काम कर रहा हूँ उनका कहना है कि उनके न्यूमेरिकल्स ही आएंगे, लेकिन ये चीज़ें डेवलप करवाना उनके माइंड में बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज उनके न्यूमेरिकल नहीं हो पाएंगे। अब देखें, IB को मैं अगर कॉमन ले लेता हूँ तो अंदर क्या बचेगा, बीटा यहाँ पे बच जाएगा और इसके साथ सिर्फ 1 रह जाएगा और बाहर IB आ जाएगा। अब आप सबको बताता चलूँ, बीटा की वैल्यू हमेशा 50 से 200 तक होती है, जैसा कि मैंने बताया था। तो इसको हम ना नॉर्मलाइज करके यही कह देते होते हैं कि ये जो 1 है ना, इसको इग्नोर कर दो और ये भी अप्रॉक्सीमेटली बीटा टाइम्स IB ही होता है, ठीक है, हम ये कह देते होते हैं। और फाइनली हमारा जो लास्ट है, यानी कि इसके ऊपर मुद्दा बनता है ना, वो ये बनता है कि IE ही हमारा अप्रॉक्सीमेटली IC के इक्वल होता है, क्योंकि ये IC का फार्मूला है। यानी हम कहते हैं कि बेस करंट ना होने के बराबर होती है, जिसकी वजह से सारा का सारा करंट हम यही समझते हैं कि IC की तरफ से ही आ रहा है, क्योंकि IB बेस करंट वो करंट है बच्चों जो AC सिग्नल की वजह से पैदा हो रही है। और आपको पता है AC सिग्नल इतने कम वोल्टेज होते हैं कि बहुत कम करंट पैदा होगी, जबकि कलेक्टर करंट DC बैटरी की वजह से पैदा हो रही है तो वो बहुत ज़्यादा होगी। डेट्स वाई IE जो एमिटर करंट होती है, जो एमिट होती है ट्रांजिस्टर में से, वो हमेशा जो है ना डिपेंड ही कलेक्टर करंट पे, यानी कि DC की करंट पे कर रही होती है डिपेंड, ठीक है। अब मैंने काफ़ी हद तक आपके सामने ये चीज़ें एक्सप्लेन कर दी हैं। अब अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास VBE की कहानी तो तकरीबन आपके सामने बयान हो गई है कि VBE का जो फार्मूला बनता है वो क्या बनता है, VBE इज़ इक्वल टू IE की जगह डायरेक्ट फिर IC ही आ गया, और RE का फार्मूला भी आप जानते हैं 26 मिली वोल्ट है और बटे में IC है। तो ये तो थोड़ा कहानी में ट्विस्ट आ रहा है, चलें देखें, कोई मसला नहीं है, हम कर लेते हैं इसका भी इलाज। तो ये हमारे पास क्या आ रहा है, ICRE, ठीक है।
अब मैं इनपुट इम्पीडेंस की बात कर रहा था। इनपुट इम्पीडेंस कैसे मालूम कर सकते हैं, ये जेड आई कैसे मालूम हो सकता है। ये देखो बच्चों, जेड आई इनपुट साइड वाली इम्पीडेंस है। इनपुट साइड पे हमारे पास वोल्टेज कौन से हैं देखें। अगर हम मतलब इम्पीडेंस और रेजिस्टेंस आपको पता है एक ही चीज़ होता है। जेड आई अगर मुझे मालूम करना हो तो मेरे पास क्या फार्मूला बनेगा देखें। जेड आई इनपुट इम्पीडेंस है यानी इनपुट साइड पे, तो आर का क्या फार्मूला होता है, आर इज इक्वल टू वी ओवर आई होता है। यहाँ पे इनपुट इम्पीडेंस के लिए इनपुट वोल्टेज वी आई है और इनपुट करंट आई बी है, तो मेरे पास क्या फार्मूला बनेगा, वी आई ओवर आई बी, यानी वी ओवर आई फार्मूला बनेगा इनपुट इम्पीडेंस का, वी आई ओवर आई बी। और यार इतने भी आप यानी कि कमज़ोर नहीं रह गए। आपको पता ही है ये वी आई और वी बी ई आपस में कनेक्टेड थे, यानी कि ये दोनों वोल्टेज आपस में बराबर हैं इस वक्त। तो वी आई इज़ इक्वल टू वी बी ई है, तो लिहाजा आप यहाँ पे वी आई की जगह क्या पुट कर देंगे, वी बी ई पुट कर देंगे। उसकी रीज़न मैंने आपको बता दिया, क्योंकि ये पैरेलल में लगे हुए हैं और पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है। ये देखो ना, अपर टर्मिनल यहाँ पे इनका वायर का सेम हो रहा है और लोअर टर्मिनल यहाँ पे सेम हो रहा है, तो वी आई इज़ इक्वल टू वी बी ई है। ठीक है, तो डैट्स वाई जब मैं इसको पुट करता हूँ यहाँ पे, तो लिहाजा बटे में हमारे पास वही चीज़ है यानी आई बी है। अब वी बी ई का अगर मैं फार्मूला पुट करता हूँ आई सी आर ई, और बटे में आप देख ही सकते हैं हमारे पास क्या है, बटे में आई बी है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो हम क्या कर सकते हैं, यही कर सकते हैं कि आई बी की जगह वो पुट कर देते हैं, वो जो फार्मूला हमारे पास आई बी का बन सकता है। यहाँ पे आई बी रहे तो आई सी ओवर बीटा बन सकता है, या ये काम कर सकते हैं, आई सी की जगह आप ये पुट कर दें। ये देखें, आई सी की जगह जो आपके पास आ रहा था आई सी इज़ इक्वल टू बीटा टाइम्स आई बी, वही आप यहाँ पे पुट कर दें। तो अगर मैं वो चीज़ यहाँ पे पुट करता हूँ, बीटा आई बी, ठीक है, और आगे आर ई बटे में हमारे पास आई बी, तो आई बी से कटेगा, फाइनली आपके पास आपकी इनपुट इम्पीडेंस आ जाती है किसके बराबर, इसका नाम है इनपुट इम्पीडेंस, और ये आपके पास इसका फार्मूला आ रहा है बच्चों क्या, बीटा टाइम्स आर ई। तो ये आपके पास आ गया। अब इसका अगर मैं होल कह लें ओवरऑल अगर मैं ड्रा करता हूँ ना इसका सर्किट, तो वो आपका होगा आर ई मॉडल, जिसको आर ई मॉडल कहा जाता है असल मुआयने में। ठीक है, तो वो किस तरीके का होता है देखो, वो कुछ इस तरीके का होगा। ये आपका बेस का टर्मिनल, यहाँ पे आपकी ये मतलब ये वाला रेजिस्टेंस इनपुट इम्पीडेंस लगेगा जेड आई, जिसका नाम बीटा आर ई है, ये लग गया। ठीक है, उसके बाद ये यहाँ पे आपका एमीटर का टर्मिनल हुआ करेगा। यहाँ पे आपका वो जो करंट सोर्स आपने डिपेंडेंट लगाया हुआ आपको पता तो है, ये अपना बीटा आई बी, बीटा साथ में आई बी। और यहाँ पे आपको पता है अपना कलेक्टर का टर्मिनल होता है, कलेक्टर, ये आपका बेस, ये आपका एमीटर। फाइनली दिस इज़ योर आर ई मॉडल। अब इसी से मैं आपको अपना जो मैं कह रहा था कि हाइब्रिड पाई मॉडल होता है वो कैसे ड्रा करते हैं वो बताता हूँ, वो यानी बनता कैसे है इसी चीज़ से। देखो बच्चों, मैं आपको आपके सामने हाइब्रिड पाई मॉडल ड्रा करने लगूँ, आपको समझ आ जाएगी फिर यानी कि मेरा क्या मतलब है, कैसे वो हाइब्रिड पाई मॉडल में आपका ये वाला मॉडल कन्वर्ट होता है। मेरे हाइब्रिड पाई मॉडल में यानी कि जो मैं आपको स्टडी करवाने वाला हूँ उसमें ये होगा, यहाँ पे आर पाई रेजिस्टेंस होगी, ठीक है, ना कि यहाँ पे वो हुआ करेगा, यानी कि बीटा आर की जगह यहाँ पे आर पाई होता है, और इसके क्रॉस हमारे पास वोल्टेज हुआ करते हैं वी पाई। ठीक है, और दूसरी जानिब क्या होता है ये देखें, दूसरी जानिब ये होता है एमीटर, तो चलें एज इट एज ही होता है, इसमें कोई फ़र्क नहीं आता एमीटर वाले में। लेकिन ये जो बीटा आई बी है ना, इसकी जगह पता है हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाता है, हमारे पास इसकी जगह आ जाता होता है जी एम वी पाई। ये तरीका बहुत इजी है जो मैं आपको स्टडी करवा रहा हूँ ना, दूसरे नंबर पे ये वाला, किसी जगह पे ये वाला सोर्स हमारे लिए काम का होगा, किसी जगह पे ये होगा। तो डैट्स वाई मैं दोनों आपको स्टडी करवाने वाला हूँ। ये देखें, ये बेस है, ये हमारा कलेक्टर है और ये एमीटर है। ये हमारा बच्चों हाइब्रिड पाई मॉडल है, ये जो मैंने दूसरे नंबर पे ड्रा किया, और वो आपका आर ई मॉडल है जो आपका मेन टॉपिक था आज का। ठीक है, ये आपका हाइब्रिड पाई मॉडल है, और ये मतलब कि कैसे उसके साथ रिलेट करता है, ये ऊपर वाले के साथ देखें फार्मूलाज में थोड़ा सा चेंज आता है। देखें, ये जो बीटा आर ही है ना, असल में आपको मैं इसका फार्मूला बताऊं तो ये आर पाई इसके इक्वल होता है असल में। यानी कि आप एक लिहाज से ये भी कह सकते हो कि आपके पास जो आपका आर ही होता है ना, क्या नाम था यार, रुक जाए एक मिनट, जस्ट एक मिनट बच्चों, जस्ट एक मिनट। हाँ जी बिल्कुल, ये जो आपका आर पाई होता है ना, आर पाई ये आपका बीटा टाइम्स आर ई के बराबर होता है। देखें, बीटा टाइम्स आर ई के बराबर होता है। ठीक है, लेकिन आप कहेंगे सर इससे फ़र्क क्या पड़ा, आपने आर पाई एक नई चीज़ दरियाफ्त करवा दी, हमें इससे फ़ायदा क्या हुआ। मैं आपको बताता हूँ, इसमें जी एम भी तो एक नई चीज़ है ना बच्चों। आपने जैसा कि आर ई का अभी अभी फार्मूला मेरे साथ पढ़ा था 26 मिली वोल्ट डिवाइडेड बाई आई सी, यही फार्मूला था। इसी तरह से बच्चों जीएम का भी यही फार्मूला होता है, लेकिन वो उल्टा होता है। देखो उसमें पता क्या होता है, जीएम में ये होता है कि ये जो आईसी है ना,
जीएम कंडक्टेंस कहते हैं कंडक्टेंस को। जीएम में क्या होता है, जीएम में आई सी ऊपर होती है और 26 मिली वोल्ट नीचे होता है, ठीक है, ये चक्कर होता है। अब देखो हमारे पास पता है क्या है, इस मॉडल के अंदर आर पाई का ये फार्मूला हुआ करेगा, आर पाई इज इक्वल टू बीटा ओवर जीएम, ये फार्मूला होता है आर पाई का, ठीक है। और जीएम को आप कैसे मालूम कर सकते हो, ये आपके पास फार्मूला। अभी आप पुट करके देखो, अगर मैं यहाँ पे जीएम की जगह ये वाला फार्मूला पुट करता हूँ तो ये उल्टा कर आर ई का ही फार्मूला बना देगा। देखो किस तरीके से, जरा गौर करना, और वो मैं बाद में प्रूफ करता हूँ, बीटा आई बी कैसे इसके इक्वल आया वो भी मैं प्रूफ करता हूँ। ये देखें, अगर मैं जीएम की जगह पुट कर देता हूँ ये, तो क्या होगा, ये आ जाएगा बीटा डिवाइडेड बाय आई सी डिवाइडेड बाय 26 मिली वोल्ट। अब आप सभी जानते हो बटे का बटा उलट के हमेशा ऊपर चला जाता होता है, तो ये कुछ ऐसे दिखाई देगा, बीटा डिवाइडेड बाय आई सी, और ये 26 मिली वोल्ट ऐसे ऊपर आ चुका होगा। और अब आप चेक कर सकते हो 26 मिली वोल्ट बटे में आई सी है, ये दोनों मिलाकर देखा जाए यानी 26 डिवाइडेड बाय आई सी विच इज़ इक्वल टू आर ई, वही चीज़ बन जाती है। तो ये कहने का असल मेरा मकसद है, यानी कि आप फार्मूला पता है कि याद रखोगे। अभी मैं फार्मूलाज लास्ट में लिखता हूँ, यानी कि आपने क्या याद रखने हैं, उसके लिए आपको यही चीज़ें याद रखनी होगी। वहाँ पे आर ई के लिए ना आप डायरेक्ट यानी कि आर ई की वैल्यू फाइंड आउट कर पाया करोगे इस फार्मूले से, ये फार्मूला आपको आर ई का याद रखना पड़ेगा। और हाइब्रिड पाई मॉडल में ये मैं आपको टिक लगा के बता रहा हूँ कौन कौन से फार्मूले आपने याद रखने हैं। यानी हाइब्रिड पाई मॉडल के लिए आपको ये वाला फार्मूला याद रखना पड़ेगा पहले नंबर पर, ये आपका हाइब्रिड पाई मॉडल के लिए है, और दूसरे नंबर पे ये हाइब्रिड पाई मॉडल के लिए। और जो आपका आर ई मॉडल है उसके लिए आपको ये वाला फार्मूला याद रखना पड़ेगा, ये जो ऊपर है आर ई वाला, ठीक है, ये वाला, और उसमें इतनी खास को नहीं है। और ये जी एम वी पाई कैसे इसके इक्वल होता है ये मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए वो बीटा आई भी है ना, तो जैसा कि आपने देखा बीटा आई भी आ गया, अच्छा जी, जी एम वी पाई और बीटा आई भी कैसे बराबर किए जा सकते हैं। हाँ जी, ये देखो बच्चों, अब बेस है ना, बेस की जानिब से हमेशा कौन सी करंट आ रही होगी, आई बी आ रही होगी, बेस करंट। तो अगर मैं वी पाई का फार्मूला बनाना चाहूँ तो क्या बनता है, वी पाई इज इक्वल टू बेस करंट इसके अंदर एंटर हो रही है और मल्टीप्लाई अगर रेजिस्टेंस करें तब जाके इसके वोल्टेज होते हैं, यानी कि वही ओहम्स लॉ वाला चक्कर। तो वी पाई मेरे पास बराबर आ जाएगा आई बी आर पाई के, ठीक है। अब अगर मैं इसको उठा के यहाँ पे पुट करता हूँ इस जगह पे, तो देखो ज़रा, जी एम वी पाई इज इक्वल टू क्या होगा, पहले नंबर पे मेरे पास जी एम का यहाँ पे अगर आप चाहो तो फार्मूला भी पुट कर सकते हो, ठीक है, अदरवाइज़ अभी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखें जी एम का फार्मूला मैं बाद में पुट करता हूँ, जी एम वी पाई की जगह ये चीज़ पुट हो गई, देखें वी पाई की जगह आ गया आई बी आर पाई, ठीक है, ये चीज़ बन गया। अब देखें नेक्स्ट क्या होगा, अब जीएम को आप कन्वर्ट कर सकते हो किस फॉर्म में, इस फॉर्म में, जीएम की जगह ये चीज़ पुट कर सकते हो। तो जीएम की जगह आपके पास आ गया आई सी डिवाइडेड बाय 26 मिली वोल्ट, और ये आपका आई बी एज इट एज है अभी। और आपका ये जो आर पाई है इसको आप क्या कर सकते हो, आर पाई को लिख सकते हो बीटा टाइम्स आर ई, बीटा टाइम्स आर ई। अब आप यार सभी जानते हो आर ई आपका किसके इक्वल है, और ये देखें बीटा आई बी के इक्वल होने जा रहा है जी एम वी पाई आपका। ये देखो जी एम वी पाई इज इक्वल टू, ये देखें आई बी तो वैसे का वैसे ही है, ठीक है, इनटू ये जो आपका आई सी ओवर 26 मिली वोल्ट था एक, तो ये ठीक है, और दूसरे नंबर पे आपका ये जो यहाँ पे एक आर ई बच गया हुआ है, देखिए मैंने ये बीटा भी मैं शुरू में ले आता हूँ, बीटा का भी कुछ, आपने बीटा को भी कुछ भी नहीं करना, लेकिन ये जो आर ई है, आर ई आपका किसके इक्वल था, 26 मिली वोल्ट डिवाइडेड बाय आई सी। तो ये देखें ये दोनों कैंसिल आउट हो गई, ये देखें 26 से गया, आई सी से गया, फाइनली आपके सामने जी एम वी पाई भी बीटा आई बी के बराबर होता है, वो आप चेक कर सकते हो। यानी कि ये दोनों मॉडल एक जैसे ही हैं, लेकिन ये वर्क बच्चों कुछ ऐसे करेंगे, किसी वक्त हमें ये इजी रहेगा, किसी वक्त हमें ये इजी रहेगा, तो हम इन दोनों मॉडल्स का आगे इस्तेमाल करेंगे। तो ये सब कुछ बताना मेरे लिए आपको ज़रूरी था, अदरवाइज़ प्रॉब्लम हो सकता था। अभी हम इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो पैरामीटर्स होंगे उनको नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे। अभी तक के लिए इतना ही, खुदा हाफ़िज़।